यार भाई सर्दी भी ज्यादा है हो रही है आजकल तो। भाई यार सर्दी पड़ेगी सही यार अब। यार कुछ आवाज आ रही है। हाँ यार कुत्ते की आवाज शायद यार, कुत्ते की आवाज है। चल तो नहीं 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 सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। वहाँ लगा बेटी वहाँ लगा। कार्य तो सारे